हाय दोस्तों, कौन है? आज मेरे पास आया है ये 4440 IC जो है। इसको ढक्कन खोल लिए हम पहले से ही ऑलरेडी, ताकि आपको इंतज़ार ना करना पड़े। इसमें देखते हैं आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है। पहले यहाँ से बैटरी का कनेक्शन गया है, उसमें बैटरी से यहाँ कनेक्शन आया हुआ है, देख सकते हैं। हम 12 वोल्ट का DC का सप्लाई इसमें देते हैं। उसका बाद देखते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। चलो लेट्स गो, चलो चेक करते हैं दोस्तों इसमें दिक्कत क्या हो रहा है। भले ही इसमें लाइट आ चुका है, आप देख सकते हैं, पर इसमें अभी क्या, इसका स्पीकर का लगा के देखते हैं इसमें क्या रिस्पॉन्स मिलता है। आप देख सकते हैं ऑडियो भी चलने लगा, लेकिन स्पीकर में कोई सा भी हलचल नहीं है, कुछ भी हलचल नहीं है। अभी फिर से इसमें कुछ भी नहीं है। अब दूसरा ऐसे में इसको देखते हैं। इसमें भी कुछ नहीं, कोई रिस्पॉन्स नहीं पड़ा, कोई फर्क नहीं पड़ा। अब इसको देखते हैं कि एक्चुअली दिक्कत क्या है। चलिए अब इसको हम इसमें देखते हैं। वायरिंग इसमें निकला हुआ है, इसको देख लेते हैं लगा के पहले तो हम। अब इसमें मैं देखता हूँ ये क्या है। अभी तक इसका आवाज़ नहीं आया, इसका मतलब है कि IC में गड़बड़ी है। अब आप एक चेक कर सकते हैं यहाँ कि इसमें वोल्ट आ रही है कि नहीं। इसके लिए हमको एक मल्टीमीटर लेना पड़ेगा। देख सकते हैं मेरे पास एक मल्टीमीटर है। अब यहाँ चेक करते हैं कि वोल्ट कितना आ रहा है, इसमें वोल्ट आ रहा है कि नहीं भी आ रहा है। इसको अभी चेक कर लेते हैं। अगर मेरा IC सही होगा तो आवाज़ बढ़ाते के साथ में यहाँ है, ऐसे टच करके आप देखिए, इसमें वाइब्रेशन आना चाहिए दोस्तों, हूँ का आवाज़ आना चाहिए, इसमें हमिंग आना चाहिए, नॉइस जो कुछ भी नहीं आ रहा है, कोई रिस्पॉन्स नहीं। इसका मतलब है IC में मेरा कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। एक सरल आसान तरीका मैं बताता हूँ 4440 IC को जब भी रिपेयरिंग करना हो। तो आप देख सकते हैं इसमें कि मेरा कैसे पहचाने कि IC मेरा ख़राब है, कैसे पहचाने कि IC ख़राब है, इसको चेंज करने से मेरा हल समस्या का समाधान हो जाए। एक मिनट, अब यहाँ आप देख सकते हैं, ऐसे हाथ लगाइए, नॉर्मल हीट हो रहा है तो अभी कभी कभी IC ख़राब होता है, जबकि अभी भी। अब तू छूक देखो रे, इसमें कितना हीट है, गर्म ज़्यादा है कि कम है? थोड़ा कम है। कम है, ठीक है, थोड़ा कम है। लेकिन ऐसा सिचुएशन में भी ज़्यादा IC गर्म हो रहा है तब भी IC कभी कभी सही रहता है, जब कभी नॉर्मल हीट होता है तभी IC कभी कभी सही रहता है। तो अभी नॉर्मल IC गर्म हो रहा है, लेकिन अभी भी IC ख़राब है। अब हम इसको पुष्टि करके बताएंगे कि IC में गड़बड़ है या कहीं और किसी में। चलो लेट्स गो, शुरू करते हैं अपना काम को। इसके लिए हम एक बार यहाँ 200 या 20 वोल्ट में, 12 वोल्ट का ये है, आप 200 में भी चेक कर सकते हैं। यहाँ 20 वोल्ट में, हम 200 में ही चेक करेंगे। कभी कभी 20 वोल्ट से कभी कभी ऊपर सप्लाई आ जाता है तो मल्टीमीटर में दिक्कत होता है। हम यहाँ चेक करते हैं कि मेरा वोल्ट कितना आ रहा है। इसमें एक इसे बॉडी में लगा देना है, एक प्रोब, और दूसरा रेड वायर को इधर से गिनती करना है, उल्टा साइड से 1 2 3, चौथा नंबर पे देखना है कि कितना मेरा वोल्ट आ रहा है। आप देख सकते हैं वहाँ 13.4 दिखा रहे, ठीक है, 13.4। आप इधर का साइड में भी देखते हैं, 1 2 3 4, यहाँ से गिनती करना, देखो वहाँ कितना वोल्ट आया, 13.4, ठीक है। जबकि वहाँ हटाते हैं। अब मेरा इसमें आउटपुट कनेक्शन रहता है, इसमें कितना आ रहा है स्पीकर में, 0 0। अब इसमें देखते हैं दूसरा में, इसमें कितना आता है, 003। वो चलिए वो ठीक है, कुछ भी है। अभी मैं इसका समस्या का समाधान निकालता हूँ। अगर उसमें आ रहा है 003 और स्पीकर, फिर यहाँ से हम जोड़ते हैं। स्पीकर में भी कुछ ना कुछ तो रिस्पॉन्स मिलना चाहिए था, हम इनका जैसे नॉइस जैसा, लेकिन उसमें कुछ है नहीं, कुछ भी हलचल नहीं है, कुछ भी तरह का हलचल नहीं है इस एम्पलीफायर में। तो इसको वही देखते हैं कि क्या दिक्कत आखिर हुआ है।
अरे ये डायरेक्ट आईसी से ही इसका आउटपुट रहता है, तो इसमें हलचल नहीं है तो ज़्यादातर ये ऐसे ही ख़राब हो जाता है। बिना हल कुछ भी हलचल नहीं हुआ समझिए ऐसी आँख मूंद के चेंज कर दीजिए, आपका हादसा कम हो जाएगा। लेकिन एक बार हम आपको दिखाने के चलते हमको तो पूरा भरोसा है कि ऐसे ही ख़त्म है, क्योंकि इसके तो आउटपुट कुछ मिल नहीं रहा है। इसके लिए आप देख सकते हैं किसी भी तरह का कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है। अब इसको हम 100% आईसी चेंज करके देखेंगे। मेरा पास ज़्यादा तो आईसी नहीं है, एक दो आईसी पड़ी होगी, मैं देख लेता हूँ इसमें। लेकिन इसमें हम एक लगाएंगे, निकालेंगे दोनों लेकिन लगाएंगे एक, क्योंकि मेरा पास एक इसमें लगाना है और भी इधर पड़ा हुआ है खुद खाल का, आप देख सकते हैं इधर उधर, तो इसमें भी लगाना है। बाकी उधर भी देख सकते हैं आप लोग, ये सब बनाना भी, रिपेयरिंग करना ये सब बाकी है। अभी यही सब मेरा काम है। एक इसमें लगाएंगे एक दूसरा में लगाएंगे, इसी के लिए थोड़ा आप मैनेज कर लीजिएगा। तो मगर मैं 100% इसको वर्क करके देखेंगे कि चल रहा है या अभी नहीं चल रहा है। आपका सामने आप बने रहिए, वीडियो में बने रहिए, फुल बात कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब इसको बिना कुछ करते हुए हम डायरेक्ट आईसी चेंज करेंगे, इसका और कोई दूसरा नहीं है। बाकी बात आपको एक बार देख लेना है, इधर कहीं कुछ कंपोनेंट जला हुआ नहीं है, कटा फूटा नहीं है, बस इसका आपको ध्यान रखना है। बस 40 में ज़्यादातर यही प्रॉब्लम आती है। बाकी आईसी सही रहने के बाद भी आप पीछे से पलटिए, इधर से दूसरा नंबर पिन पे उंगली रखने के साथ हूँ का आवाज़ आना चाहिए था इसमें, लेकिन वो भी नहीं है। चलिए खैर कोई बात नहीं, वो बात की बात है कि हम लोग देखेंगे इसमें कि दिक्कत क्या हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है ना। बन रही है मेरा यहाँ को भी पूरा दिखाने की कोशिश करेंगे। अब देखो हिट है, देखो तो चेक करो इसमें थोड़ा है। इसका मतलब मेरा ये शॉर्टिंग नहीं है, शॉर्टिंग कर रहा था तो इधर का सप्लाई हमको ऑफ हो जाता। शॉर्टिंग नहीं है इसमें, कुछ भी तरह के शॉर्ट नहीं है। सब वायर्स खुला के पहले ऐसे चेंज कर सकते हैं। ऐसे लगाने के लिए कम आपको जैसे आ जाएगा, सिंपल सेटिंग आ गया हम मतलब बत्ती वाला जो टंकी है उसे आप कर सकते हैं। ऐसे लगाने के कैसे कैसे प्रोसेस रहता है ये इधर। हाँ सामने देखो, जो अभी निकाले जो आईसी इसका देख सकते हैं, सही से कैमरा में दिख रहा है। सान्यो कंपनी की 71 LH40 इंडिया के नंबर 1 में आता है सान्यो कंपनी का। मेरे पास ये तो नहीं है, ये भी मैं पहले ही बनाया था, उसके बाद दोबारा ये ख़राब हुआ है, तो ये आईसी तो मेरे पास अब नहीं रहा। मेरे पास दूसरा क्वालिटी का है, आप देख सकते हैं, जो ज़्यादातर यही सब चलता है। इसको हम इंस्टॉल करेंगे। चलिए काम शुरू करते हैं। पकड़ के सीधा इसको ऐसे पहले इसको यहाँ से ऐसे लगा देना है दोस्तों। थोड़ा सा तो दिक्कत होगा ही, शुरू बहुत लफड़ा होता है थोड़ा, बस ऐसे करके आप कुछ नहीं करना है। वैसे यहाँ टांग निकल गई इतना डायरेक्ट आपको ऐसे करके ऐसे इसको सुला देना है। सुलाने के बाद इसको अभी सोल्डरिंग नहीं मारना है, अभी इसको लगा के इसके बाद इसमें वाइट वाला जो लगाते हैं, देखिए इसको ये वाला जो थर्मोपेस्ट है, ये इसको हीट सिंक कंपोनेंट के इसका नाम से जाना जाता है। ये इसको लगाएंगे इसमें, इसे करके लगा देना है बस हल्का हल्का, ताकि हीट को ओवर हीट ना करने दें। ये आईसी जो है ये सब बहुत हीट होने वाला आईसी है, इसको उतना हीट ना करे, इसके चलते इसको देते हैं ताकि हीट को कंट्रोल कर सके। कुछ ना कुछ तो करता ही होगा, ऐसा तो नहीं है कि। देखिए आईसी हम लोग बदलेंगे इसमें, पहले भी आपको पहले ही बता चुके हैं। उसके बाद इसका नट बोल्ट कस देते हैं, उसके बाद हम फिर आपसे मिलते हैं। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ, अब इसमें हम सोल्डिंग मारेंगे और ये मेरा कंप्लीट हो जाएगा। आप देखिए, आप बने रहिए,
बस इसको मैं काम करके तुरंत तुरंत आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, आपको टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करते हैं। हम स्टार्ट करते हैं। तू बोल नहीं अदब बता दे क्या मैं उदय बोल उदय जे लेके आ लेके आऊला हाँ ले ला उधर मांगे तो चल अब देखिए इधर इसको सोल्डिंग मार चुके हैं हम, इधर कर दिखा है। अभी इसको यहाँ जब भी हम लोग यहाँ सोल्डिंग मारेंगे आईसी में ये, तब तक इसका जो मॉइस्चर होता है पेस्ट वाला वो ख़राब कर देता है। इसके लिए हमको इसको साफ़ सफाई बहुत अच्छा तरीके से करना पड़ेगा। और ख़ास बात ये है जी, इसका स्पीकर का आउटपुट जो है, मान लो कि ये आउटपुट है इसका स्पीकर में लगने वाला ये दोनों प्रोब, ये अगर आपस में अगर ऐसे शॉर्ट हो जाएगा, मान लो इसे गया इसमें शॉर्ट हो गया, कितना भी ओरिजिनल आईसी रहे तुरंत ख़त्म हो जाएगा। एक तार अगर ये यहाँ से उठ के मान लो कि यहाँ स्पीकर का तार है, यहाँ से गया ग्राउंड में ऐसे जैसे सटा, उससे भी ख़त्म। ये तार भी अगर ऐसे बॉडी में जैसे टच हुआ ख़त्म, तुरंत ऐसे ख़त्म हो जाएगा। कोई सा भी तार आपस में शॉर्ट सर्किट होने से तुरंत ख़त्म हो जाता है। ये एक खास बात ध्यान रखें, बहुत ही आदत से रखना पड़ता है इसको। अब इसको हम साफ़ सफाई करके देख लेते हैं थोड़ा। बंद करिए। इसको हम साफ़ सफाई कर ले थोड़ा, ताकि और भी अच्छे से फीलिंग्स आपको दिखा पाएंगे। पूरा क्लीन हो चुका है। अब इसको हम चेक करके देखते हैं। थोड़ा सा पीछे जाओ। अब हम इसको चेक करते हैं। हम स्पीकर में जोड़ते हैं पहले। अब इसको हम लाइन देते हैं इसमें। नहीं काट इसमें लाइन आ चुका है। इसमें लाइन आ चुका है। जैसे ही लाइन आएगा, आवाज़ कितना भी कम क्यों नहीं रहे, आपको उंगली लगाने के साथ आप देख सकते हैं कैसा आवाज़ आएगा। आ रहा है आवाज़। ये 2 नंबर पिन पे यहाँ से आप ऐसे भी टच करके देख सकते हैं। लग गया? हाँ, इसका मतलब आईसी सही है। आईसी जो लगाएं उसमें, इसमें आप देख सकते हैं दूसरा में, इसमें कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं है, इसमें रिस्पॉन्स आप देख सकते हैं। अब यहाँ यूएसबी प्लेयर भी ले रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है। देख सकते हैं कैसा आवाज़ आ रहा है, देख लो।